कितना ही दुख की बात है कितना बड़े दुख की बात है भाई कि जब हम में से कोई बंदा मैं अपनी बात करता हूँ भाई कि हम में से जब कोई बंदा यार बिस्तर मर्ग पर लेटा होता है तो इंतज़ार कर रहा होता है यार मेरा चचाज़ाद आएगा मेरा ताया वो आएगा मुझे पूछने और बार बार पूछता है और हकीक़त में ऐसे होता भी है वो पूछ रहा होता है कि मेरा चचा नहीं आया मेरे से बात करने के लिए कि आखिरी वक्त चल रहा है मेरा ताया भी मेरे से बात करने नहीं आया मेरा कज़न नहीं मुझसे बात करने आया तो वो ये पूछते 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 भाई इस दुनिया से चला जाता है और मरने के बाद हम जैसे बंदे अपनी अना को बचाने के लिए अपना नाम बचाने के लिए मैय पर जाकर बैठे होते हैं और बुलंद आवाज़ से कह रहे होते हैं कि भाई उठ हमसे बात कर यार जब वो जिंदा था तब हम उसका चेहरा देखने के लिए भी जनाब वो नहीं थे मुद्दे ही नहीं थे कि यार ये हमारे सामने भी आए हम इससे बात करें और बड़े ही दुख की बात है भाई बड़े दुख की बात है टूटे हुए दिल के साथ ये बात कहता हूँ मैं कि ईद के दिन ना दो भाइयों के मकान बिल्कुल साथ होते गए एक ही दीवार होती गए और इतना इजाज़त नहीं होती कि उस खुशी के मौक़े पर एक भाई दूसरे भाई को आके मिल ले या उसको ईद मुबारक कह दे और एक पाँचवें गांव से पाँचवें पिंड से उठ के आ रहा होता है बंदा मिलने के लिए फिर पूछा जाना भाई ये कौन है सो पहले तो कभी देखा नहीं भाई ये ये मेरा मुंह बोला भाई है यार अफसोस की बात है एक पेट से पैदा हुए दो बंदे आपस में भाई ना बन सके तो पांचवें गाँव से उठ आने वाला बंदा क्या हमारा भाई बनेगा खूनी रिश्ते हम कुर्बान कर रहे हैं कत्ल कर रहे हैं पिछले जुमे में ये बात कर रहा था और एक जुमला हमारे दरमियान बहुत ज़्यादा चल चुका है और ये मुसलमान के लिए ना बड़ा ही गिरा हुआ जुमला है हम बोलते हैं ना कि जनाब कि मैं मुश्किल के वक्त ना गधे को भी बाप बना लेता हूँ सुना ना आपने ये जुमला सुना बोल भी जाते हैं कभी कभी हम के जनाब के मुश्किल के वक्त ना मैं गधे को भी बाप बना लेता हूँ यार ये कितना इंसानियत से गिरा हुआ जुमला है कम अज़ कम मुसलमान तो ये जुमला ना बोले ना हदीस शरीफ में ना कि खैर उन्नासी में जतनाज के लोगों को पैदा किया गया है नफ़ा पहुँचाने के लिए और तुम में से बेहतर शख्स वो है जो अपने भाई को अपने साथ रहने वाले को नफ़ा दे और हम तो भाई ये कहते हैं कि जनाब हम किसी से दोस्ती करते हैं उससे नफ़ा लिया और उसको छोड़ के भाग गए और कितना ये गिरा हुआ जुमला होता है हमारे सामने जब हम बात कर रहे होते हैं भाई हम तो अपना मतलब निकल के साइड पर हो जाते हैं कम अज़ कम हम जैसा बंदा तो ये बात ना करे मुसलमान तो ये बात ना करे ना कितना इंसानियत से गिरा हुआ जुमला है कि मैं मुश्किल वक़्त में गधे को भी बाप बना लेता हूँ अल्लाह अकबर और खूनी रिश्तों का जनाब हमें पता ही नहीं होता उनकी कदर ही नहीं करते और वो तरसते रहते हैं कि यार हमारा भाई हमसे बात करे और आज कल तो भाई दौर ये आ चुका है भाई तो बड़ी दूर की बात हमारी नौजवान नस्ल कुछ ऐसी भी कम वक्त होती है जो अपने बाप से भी नाराज़ है अल्लाह अकबर अपने बाप से भी बात नहीं करते ये भी वक्त है इस वक्त काफी जगहों पर यह चल रहा है और मैं एक जगह का बात बताऊं बिल्कुल छोटी सी कि एक हाफिज कुरान था बच्चा और मैं हकीकत बताने लगूँ ये किसी किताब की बात नहीं हाफिज कुरान बच्चा था उसने जनाब अपने वाल साहब को फेंटी चाड़ दी अपने वाले साहब को मारा उसने ये हालत तो यहां तक पहुंची हुई है और काफ़ी काफ़ी दफ़ा हमें ये भी जनाब फ़ोन पे बातें बताई जा रही होती हैं कि जनाब हमसे पूछा जा रहा होता है कि ये ऐसे ऐसे मसला है कि हमारे बच्चे हमसे नहीं बोलते माँ से बच्चा नाराज़ है बाप से बच्चा नाराज़ है कितना अफसोस वाली बात है